भाई मैंने चाय पी रहा था बैठ के और अंदर इंटरनेट चला रहा था, एकदम से देखा कि इंटरनेट बंद हो गया। तो मैं सोचा बाहर जाके देखता हूँ। यहाँ पर आके देखा भाई इतनी हैवी रेन हो रही है ना यहाँ पर, मतलब कि इंटरनेट ही बंद हो गया, सिग्नल आना बंद हो गया इंटरनेट का। लेकिन इस वेसल ने इतनी अच्छी पोजीशन जो है होल्ड की हुई है। अभी आरओवी ऑपरेशन चल रहा है दूसरी तरफ, ये देखो थ्रस्टर की वजह से ये पूरा प्लेन दिख रहा है, ये पानी है ना एकदम स्टेबल सा दिख रहा है। तो इतना अच्छा मेंटेन किया हुआ है इस अपने DP3 वेसल ने, वो कोई फर्क नहीं पड़ रहा भाई। बोलता तुम ऑपरेशन करो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।